Hello children, welcome to my YouTube channel. Today we are going to read bird's name. Okay? आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? Bird's name. Okay? तो let's start. Owl की स्पेलिंग क्या होगी? OWL. Owl. Owl means उल्लू. क्या होगा? Owl means उल्लू. PIGEON pigeon. Pigeon means कबूतर. क्या होगा? कबूतर. COCK cock. Cock means मुर्गा. CROW crow. Crow means कौवा. SPARROW sparrow. Sparrow means गुरैया. VULTURE vulture. Vulture means गिद्ध. PENGUIN penguin. Penguin means penguin. PARROT parrot. Parrot means तोता. आपको मैं इसको रिटर्न में भी दिखाती हूँ. ओके, देखो. इन हिंदी ऑल्सो मैं आपको बताती हूँ. आउल, OWL आउल. आउल मीन्स उल्लू. ओके. PIGEON pigeon. Pigeon means कबूतर. COCK cock. Cock means मुर्गा. CROW crow. Crow means children कौवा. SPARROW sparrow. Sparrow means गुरैया. VULTURE vulture. Vulture means गिद्ध. PENGUIN penguin. Penguin means penguin. PARROT parrot means तोता. ओके, ऑल इज क्लियर. तो आज हमने क्या पढ़ा? बर्ड्स नेम. आउल, पिजन, कॉक, क्रो, स्पैरो, वल्चर, पेंगुइन एंड पैरट. ये क्या है? सभी बर्ड्स के नेम. क्या है? बर्ड्स के नेम. ओके. अब हम इसके बाद क्या पढ़ेंगे? एनिमल्स नेम. देखो बच्चों, ये क्या है? एनिमल्स. चलिए शुरू करते हैं यहाँ से. ये है डॉग. क्या है? डॉग. DOG डॉग. डॉग मीन्स कुत्ता. क्या होता है? कुत्ता. आगे MONKEY मंकी. ये क्या है? मंकी. देखा है आपने? मंकी. मंकी मीन्स बंदर. ये बंदर. अब है एलिफेंट. ELEPHANT एलिफेंट. एलिफेंट मीन्स क्या होता है? हाथी. इसके बाद आया हमारा बियर. BEAR बियर. बियर मीन्स भालू. ये कौन है? भालू. जंगलों में रहता है ना. और ये है टाइगर. TIGER टाइगर. टाइगर मीन्स बाघ. देखो बहुत कुकार होता है ना. फिर है कैमल. CAMEL कैमल. कैमल मीन्स ऊंट. क्या होता है? ऊंट की सवारी की है आप लोगों ने? ऊंट की सवारी करना बड़ा अच्छा लगता है ना. तो ये क्या है? कैमल. कैमल मीन्स क्या होता है? ऊंट. स्पेलिंग होती है CAMEL कैमल. ओके चिल्ड्रन. एंड द लास्ट इज जिराफ. GIRAFFE जिराफ. जिराफ को हम जिराफ ही बोलते हैं. ओके, ठीक है. यहाँ पे पेंगुइन को पेंगुइन ही बोलेंगे. जिराफ को जिराफ ही बोलेंगे. ओके. तो आज हमने पढ़ा बर्ड्स नेम एंड एनिमल्स नेम. अब मैं आपको रिटर्न में भी दिखाती हूँ.
E. Okay. Animals name dog. Dog means kutta. Monkey, monkey, monkey. Monkey means bandar. Elephant, elephant. Elephant. Elephant means hathi. bear, bear. Bear means bhalu. tiger, tiger. Tiger means bagh. And next, camel, camel. Camel means oot. giraffe, giraffe. Giraffe means giraffe. ओके, सो आज के लिए इतना ही। आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। ओके, और तब तक के लिए बाय बाय चिल्ड्रन।